एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक किसान रहता था। वह बहुत मेहनती था और अपनी खेती में बहुत ध्यान देता था। एक दिन वह अपने खेत में बोने बीजों को पानी देने के लिए गया। जब वह वापस आया तो उसने देखा कि कुछ चिड़िया उसके खेत में आकर उसके बोने हुए बीजों को खा रही थीं। किसान ने उन्हें भगाने की कोशिश की, लेकिन वे नहीं मानी। तब उसने एक नई सोच बनाई। उसने चिड़ियों के लिए खेत के किनारे पर खाने का एक छोटा सा ठिकाना बनाया। वहाँ पर उसने उन्हें अनाज और पानी रखा। चिड़िया खुश हो गई और वहाँ पर ही खाना खाने लगी। इससे वे खेत में नहीं आती और किसान की फसल को नुकसान नहीं होता था। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सहजता और सहयोग के साथ ही हम समस्याओं का समाधान कर सकते हैं।